ये रहता है इसका कुछ सीजर गियर, और ये इसका पुलर तो नहीं है, ये मैंने खुद से बनाया है। तो ऐसा ऐसा होता है कुछ वो पुलर ना, उसमें तो ऊपर से कवर भी होएगी। सो इसको करना है। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो वेलकम बैक टू न्यू वीडियो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है ओल्ड वैली गैराज। तो गाइस आज की होने वाली ये वीडियो, मतलब अब से कोशिश है कि वीडियो ही बनाऊँ मैं आपको, क्योंकि जब कहीं घूमने जाएंगे तब बनाएंगे हम अलग से व्लॉग, क्योंकि थोड़ा सा व्लॉग थोड़ा लंबा हो जाता है और अपनी जो वीडियो की फुल डिटेल होती है, जो इन्फॉर्मेशन हम देना चाहते हैं वो नहीं मिल पाती। इस करके अब से सिर्फ वीडियोज़ रहेंगी जिसमें हम अपना पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे, किसी पे अपना जो भी नॉलेज है उसके बारे में आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग आज की वीडियो, क्योंकि इसमें हमने करना है साइलेंसर वेल्ड करना है 2 स्ट्रोक का, और 2 काम करेंगे हम। एक 2 स्ट्रोक LML का साइलेंसर वेल्डिंग करेंगे और दूसरा रहेगा हमारा बजाज पल्सर 150 की टाइमिंग चेन हमने असेंबल करनी है। तो उसकी रहेगी सारी डिटेल में, आपको हर चीज़ बताई जाएगी। बाकी वीडियो में बने रहना है एंड तक, और वीडियो पे अगर आप नए हैं तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बाकी बेल आइकन को कर देना प्रेस, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो करते हैं आज की वीडियो को जल्दी से। गाइस वेल्डिंग हो गई है, अभी मनु भाई कर रहे हैं इसको साफ। कहीं से लीकेज वगैरह चेक कर लेते हैं सारी जगह से, कहीं से लीकेज नहीं रहनी चाहिए। और ये गाइस कोई गैस वेल्डिंग नहीं है, 100% इलेक्ट्रिक वेल्डिंग है। देख सकते हो जैसा कि हमने आपके सामने किया है। तो गाइस फाइनली हो गई है हमारी साइलेंसर की वेल्डिंग, और ये हमारे मोनू भैया है जिन्होंने इसकी साइलेंसर की वेल्डिंग करी है। मोनू भाई का थैंक यू है। बाकी इसमें लग गया कम से कम भाई, कम से कम बोलते हैं 1 घंटा लग गया है इसके अंदर, क्योंकि बहुत बारीकी से करना पड़ता है ये काम। और इसके लिए मशीन भी ऐसा नहीं है कि आप हर कोई यूज़ करे वेल्डिंग की। ये मशीन होनी चाहिए मतलब जिसमें आप वोल्टेज को सेट कर सकें, और 140 से 142 के बीच में रहती है वोल्टेज अगर आप इस पर वेल्डिंग करते हो। और एक चाहिए रॉड, आपको वेल्डिंग रॉड को ही छील के बनाना पड़ता है, उसी से आप इसमें गैप फिल कर सकते हो और वेल्डिंग आपकी प्रॉपरली हो जाएगी। बाकी ये साइलेंसर वेल्ड तो हो गया है, बाकी अब करना है हमने जो हमने पल्सर टाइमिंग चेन जिसकी लगानी है, उसकी इंजन वगैरह सब कुछ खोल दिया है, उसकी साफ़ सफाई करनी है, वो कर लेते हैं। आ गए हम बाइक के पास, और ये रहती है हमारी कुछ बाइक, और इसका सामान धुल गया है सारा, देख सकते हो आप। साफ़ सफाई सारी कर दी है और ये सामान धुल के रेडी है। बाकी अब करना है हमने फिटिंग। सो इसका सामान भी है हमारे पास, इंजन ऑयल और अपना ये टाइमिंग चेन, और ये है टेंशनर। सो ये आ जाता है आपका 280 के आसपास इसका टेंशनर आ जाता है, और 350 के आसपास इसकी टाइमिंग चेन आ जाती है। बाकी क्लच प्लेट्स वगैरह सही हैं, क्लच प्लेट वगैरह कुछ चेंज नहीं करना है, सिर्फ ओनली टाइमिंग चेन की आवाज़ थी इसमें। टेंशनर बिल्कुल ख़त्म था पड़ा हुआ, देख सकते हो आप, ये टेंशनर बिल्कुल ख़त्म है। और टाइमिंग चेन भी थोड़ी लंबी हो चुकी है, इसको चेंज करना है। टाइमिंग चेन चढ़ा दी है जैसा कि देख पा रहे होंगे आप, ये है, इसको कर लेना है आपने। ये जो कट दिख रहा है और ये सामने कट है चैम्बर में, बिल्कुल इसके मतलब इसके बराबर मिला लेना है इसको, इस कट को इसके सामने कर लेना है। और टाइमिंग चेन की गरारी को रखना है टॉप पे, और ये अपनी केम शाफ्ट रहती है इसकी। वैसे तो इजीली चढ़ जाएगी आपकी, जब तक आपका टेंशनर खुला है तो आप इसकी टाइमिंग आराम से मिला सकते हो। इसको टॉप पे करके मिला लेना है। देन उसके बाद इसका लगाएंगे हम टेंशनर और हेड कवर। हमने इस पे एना बॉन्ड लगा दिए, अब इसका हेड कवर लगाएंगे हम इसके ऊपर। हेड कवर के नट टाइट होने के बाद हम कर लेंगे इसकी टैपेट वगैरह, टैपेट क्लियरेंस कर लेनी है इसकी, मतलब टैपेट में तो इसमें सही है प्ले, इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, दोनों में सही प्ले आए। और देन उसके बाद टेंशनर लग गया था अपना। टेंशनर लगने के बाद अब ये रहती है इसकी प्लग की स्लीव रहती है,
सो ये लगती है जब अपना टाइमिंग चेन निकालते हैं तो निकालनी पड़ती है। सो अभी डाल दिया हमने और इसको थोड़ा सा हल्का हल्का ठोक के ये जो एलकी वाला बोल्ट है इसको टाइट कर देना है। ये रहता है इसका कुछ सीजर गियर, और ये इसका पुलर तो नहीं है, ये मैंने खुद से बनाया है। तो ऐसा ऐसा होता है कुछ वो पुलर ना, उसमें तो ऊपर से कवर भी होएगी। सो इसको करना है, मतलब ना इसकी टाइमिंग होती है, इसको करना पड़ता है लॉक, ताकि ये वेट को कंट्रोल करती है। मतलब मैंने बताया जैसे कि आपको वेट बैलेंसिंग का काम करती है। इसके लेने हमने 1 और 2 इस साइड से लेने हैं, 1 2 इस साइड से लेने हैं। सो ऐसा कुछ होता है इसको, ये मतलब इसको होल्ड करके रखेगा और पार इस गरारी में अटैच होने के बाद तो ये लॉक हो जाता है। आधा इस पे रहता है, आधा इस पे, आधा मतलब 2 गरारियाँ इस पे रुकी रहती है। तो इसको कर लेंगे फिट, और देन इसके बाद हमने क्लच पेल वगैरह बिठाना है, और भी काम है बहुत कुछ। तो बाकी तो आपको देख के ही लग जाएगा, वीडियो को पता। देख सकते हो आप प्रॉपरली बैठ गया है। और इसकी गाइस टाइमिंग होती है जहाँ पे आपने क्लच बेल बिठाना है आपने, एक तो ये कट मिला के रखना है इसका टॉप का सामने बिल्कुल, और दूसरा होता है इसमें डॉट सा बना हुआ दिख रहा होगा आपको, ये इसमें पेंट भी है और डॉट सा, और ऊपर चैम्बर में ये कट सा दिख रहा होगा। तो इसके सामने रखना है आपने, उसके बाद क्लच इसका बिठाना है। वरना अगर आप इसकी टाइमिंग और ये सारा कुछ टाइमिंग नहीं मिलाते हो तो आपकी गाड़ी में रहेगी वाइब्रेशन। सो अलग से नॉइस रहेगी, पिकअप की भी प्रॉब्लम रहेगी, बहुत कुछ दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ सकता है। सो इसकी टाइमिंग का खासकर ध्यान रखना है जो भी कोई पल्सर गाड़ी को खोलता है। बाकी और भी चीज़ें चेक कर लेनी है, और इसके बाद लगा देंगे हम इसका क्लच पैड। तो गाइस देख सकते हो बैठ गया है पूरा क्लच हमारा। सो फ्रेंड्स करंट वगैरह ओके है दोनों तरफ, और इसमें फ्यूल डाल के स्टार्ट करके देख लेते हैं, स्टार्टिंग सही है तो ओके गाड़ी। फिर सुबह करेंगे इसको जो भी अपना फिटिंग वगैरह का काम रहता है। अभी खाली तेल डाल के इसको स्टार्ट कर रहा हूँ। तो गाइस गाड़ी स्टार्ट है। इंजन ऑयल भी आ गया इसमें, इसके हेड कवर भी लगा देते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गई है, साइलेंट बिल्कुल, कोई भी आवाज़ नहीं है गाड़ी के अंदर। बस एक दिक्कत हुई कि आपको मैं साउंड पहले नहीं सुना पाया गाड़ी की। बोले तो बाइक स्टार्ट हो गई है और इसका काम हो चुका है कंप्लीट, मतलब मैक्सिमम कंप्लीट ही हो गया है। बाकी थोड़ा बहुत रहता है इसका, एक आधी पत्ती रह गई है ये लगाने को, और टंकी वगैरह बाकी सामान और भी कोई छोटी चीज़ें, छोटी मोटी चीज़ें सुबह चेक करेंगे। फ़िलहाल अभी था सिर्फ असेंबल करना और आपको बताना कि कैसे असेंबल करनी है। बाकी फिटिंग हो गई थी इसकी, स्टार्टिंग ठीक है गाड़ी की, बाकी नॉर्मल सुबह चेकअप होगा इसका। गाइस आज की वीडियो कैसी लगी आप सभी को कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना यार, बहुत ही मेहनत लगी है, पता ही है आपको, काम भी करना साथ में वीडियो भी करने रिकॉर्ड, तो दिक्कत हो जाती है। सो इसी करके मैं उस पे कंक्लूजन पे निकला हूँ कि भाई मैं अब से पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे वीडियोस बनाया करूँगा। ब्लॉगिंग भी देखेंगे जब कभी कहीं घूमने वगैरह जाएंगे तो ब्लॉग अलग से लेके आएंगे आपके लिए। सो आज की वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।